नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यहाँ पे यूट्यूब चैनल एंटरप्रेन्योर महेश पे। मेरा नाम है हितेश कुमार सैन और हम आपको यहाँ पे बताने जा रहे हैं कि आप अपनी हिंदी टाइपिंग की स्पीड को किस तरह से इंक्रीज कर सकते हैं। यदि आप अपनी हिंदी टाइपिंग की स्पीड को इंक्रीज करना चाहते हैं तो जी हाँ, बिल्कुल ये वीडियो आपके लिए है। कृपया इसको शुरू से अंत तक जरूर देखें। हमने गूगल ओपन कर लिया है। अब मैं आपको यहाँ पे न्यू टैब में लिख के बता रहा हूँ, ऑनलाइन टाइपिंग हिंदी टेस्ट। ये जो फर्स्ट लिंक है ये इसको मैंने क्लिक कर लिया है। अब जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, आपके सामने की स्क्रीन है, ये योर नेम, यहाँ पे आपको अपना नाम टाइप करना है। मैंने यहाँ पे हितेश नेम टाइप कर रखा है। सेलेक्ट टाइम फॉर टेस्ट, आपको यहाँ पे कितने टाइम का टेस्ट देना है वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। 1, 2, 5, 10, 15 फ्री टाइम, जितने टाइम का चाहे आप यहाँ पे दे सकते हैं टेस्ट। सेलेक्ट पैसेज, यहाँ पे सेलेक्ट पैसेज में 200 वर्ड पर मिनट, 300 वर्ड पर मिनट, 500 वर्ड, 1000 वर्ड पैसेज यहाँ पे दे रखे हैं। मैं यहाँ पे 200 सेलेक्ट करता हूँ और स्टार्ट टाइपिंग कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये मैटर है और ऊपर ये जो बार में आपको दिख रहा है GWPM NWPM, ये GWPM का मतलब है ग्रॉस वर्ड पर मिनट, NWPM का मतलब है नेट वर्ड पर मिनट। एक्यूरेसी, इसका मतलब है जितना आप सही करेंगे टाइपिंग और जितनी गलत करेंगे तो जो सही परसेंटेज होगी वो आपको यहाँ पे 0 की जगह शो हो जाएगा। और जो ये टाइम है, यहाँ पे मैंने 1 मिनट सेलेक्ट करा था तो मेरे को यहाँ पे 1 मिनट सेलेक्ट होगा। चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा आप देख रहे हैं, मैंने यहाँ पे ये है गलत लिख दिया है तो ये रेड हो गया है, और जो ग्रीन वर्ड दिख रहे हैं इसका मतलब है कि ये यहाँ पे वर्ड सही होते जा रहे हैं। जो ये रेड वर्ड है इसमें आपके जो ये एक्यूरेसी और ग्रॉस वर्ड पर मिनट है ये भी कट जाते हैं। जैसे अगर आप, मैं आपको एंड में रिजल्ट शो करूंगा। जैसे आप यहाँ पे रिजल्ट देख रहे हैं, ग्रॉस वर्ड पर मिनट मेरा 37 आया था और यहाँ पे नेट वर्ड पर मिनट 36 और मेरी एक्यूरेसी सही है 97.30%। तो इसका मतलब है कि जो मैंने एक है वर्ड गलत किया था वो 36 ही रह गए हैं उस वजह से, अदरवाइज मेरे 37 आते। तो आज के लिए इतना ही। अब हम यहाँ पे आपको नए नए अपडेट देते रहेंगे।